Hello and very good morning, my dear students. How are you today? So today we are going to start new chapter, that is of light. Okay. In this chapter of light, we will study in detail what is the reflection of light, what is the reflection of light, reflection as well as refraction. Okay. So our first topic today we have here reflection of light. So how, what is the reflection of light and how it is happened? Let's see first of all its diagram part. But a diagram is very important. You have to draw it whether you have given or not. It is asked or not, you have to draw this diagram compulsory. Okay. तो जब भी आपके पास क्वेश्चन आएगा, that is what is the reflection of light, आपने डायग्राम जरूर ड्रा करना. Now let's understand what is the diagram. You have first of all a polished surface, or you can say a mirror, a highly polished surface or smooth surface. ओके एंड बैक साइड इसका पॉलिश सरफेस है, ठीक है. एंड अपर पार्ट इज रिफ्लेक्टिंग सरफेस, अपर पार्ट इज रिफ्लेक्टिंग, बैक साइड इज पॉलिश सरफेस. ओके सो व्हाट हैपेंड, वी हैव इंसिडेंट रे दैट इज कमिंग एंड स्ट्राइकिंग एट ए पॉइंट ओ, दिस इज पॉइंट ओ. व्हेन एवर दिस वन लाइट इज स्ट्राइकिंग एट ए पॉइंट ओ, वी कॉल इट इज इंसिडेंट रे, ठीक है. और इस सरफेस के ऊपर हमने नॉर्मल ड्रॉ करना बेटे, और वो उस नॉर्मल के ऊपर सिर्फ पॉइंट होगा, वहां पे इसकी इंसिडेंट लाइट स्ट्राइक करेगी. देन आफ्टर द एंगल मेड बाय इंसिडेंट रे विद द नॉर्मल, ठीक है, जितने भी एंगल्स होंगे, ऑल द एंगल्स आर मेड अप विद द हेल्प ऑफ नॉर्मल, नॉर्मल के साथ इसके एंगल होंगे. सो यू हैव दिस रे, वी कॉल दिस रे इंसिडेंट रे, दैट इज स्ट्राइकिंग ऑन द स्मूथ सरफेस. देन आफ्टर इट इज दिस रे इंसिडेंट रे मेकिंग एंगल आई. This I is called angle of incidence. I is called angle of incidence with the normal. Clear? So this is normal line which is perpendicular to the smooth surface. तो ये smooth surface है. Smooth surface की हमने vertical एक perpendicular की line लगानी है. We call it is normal. Okay? Then after striking, it is bouncing back. Okay? On the other side, so we call it is reflected ray. This ray is called reflected ray, this is called incident ray. Reflected light also making angle are with the help of normal, with normal. Okay. So there is two angle formation, angle of incidence is equal to angle of reflection. Angle of reflection. And both the angles are equal. Jitna bade angle hoga incidence ka, utna hi angle kiska hoga? Reflection ka. ठीक है, दोनों angle किसके साथ बनेंगे? With the help of normal. ठीक है, तो याद रखिए the ray which is striking to the smooth surface is called incident, which is bouncing back after reflection. जो rays होगी वही call it is reflected ray. Incident ray का angle normal के साथ जो बनेगा वही call it is I. I represents angle of incidence and R represent होगा angle of reflection. ठीक है, also this reflection angle with the help of normal. तो ये दोनों angle किसके साथ बनेंगे? Normal के साथ. Okay. So you have to write down, नीचे और भी लिखेंगे, what is angle I and what is angle R and what is N. I represent करेगा angle of incidence, R represents angle of reflection and N represents normal to the surface. Clear? So these all part is very important. तो ये जितना भी diagram वाला part है, ये compulsory है, you have to draw it. Clear? तो इसकी आप एक एक दो दो बार इसकी practice करो ताकि ये आपको अच्छे से समझ आ जाए. Okay, next part we will write down. We have the definition of reflection of light. तो definition part आएगा reflection of light, और एक second part होता है, एक और question पूछ लेते हैं, what is laws of reflection? तो laws की जब हम बात करेंगे उसमें हमारे पास two laws बनेंगे, laws number one and laws number two. ठीक है, तो सबसे पहले हम definition पढ़ेंगे, what is the, अगर simple definition पूछा है, that is what is the definition of reflection of light? Then your definition is the bouncing back of light when it strike on a smooth surface or on a polished surface is called reflection of light. Clear? तो मान लीजिए we have a smooth surface. Consider this is smooth surface है. Okay? तो light I strike किया और bounce back होके ये उस side चली गई. ठीक है? तो I reflect होके bounce back के चली गई. तो we call it is bouncing back of phenomena of light. तो लाइट क्या करती है, जैसे बॉल होती है ना, बॉल का ठप्पा पड़ता है, ठप्पा पड़ने के बाद वो उसी डायरेक्शन में चले जाते हैं,
So that we also call it as bouncing back. Okay. So the bouncing back of light when it strike on smooth surface or on polished surface is called reflection of a light. This is the definition of a reflection of a light. और एक चीज याद रखिए इसमें एक और लॉ होता है बेटे दैट इज एंगल ऑफ इंसिडेंस इज ऑलवेज इक्वल टू द एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन. ठीक है, तो दिस इज द मैथमेटिकल रिप्रेजेंटेशन वी कैन राइट डाउन हियर के ओके दिस वन. सो अगर आपके डेफिनेशन पूछे तो डेफिनेशन के साथ तो आप ये लिखेंगे, साथ में अगर आप ये भी लिख देंगे ना एंगल ऑफ इंसिडेंस इक्वल टू एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन, दिस इज द मैथमेटिकल एक्सप्रेशन फॉर लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन. ओके, तो रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट में अगर ये भी लिख देंगे दैट इज ऑल्सो वेरी गुड फॉर यू. नेक्स्ट स्टार्ट नाउ लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन. तो हमारे पास लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन क्या होते हैं, लेट्स सी द फर्स्ट पार्ट. फर्स्ट हमारे पास लॉज ऑफ द एंगल ऑफ इंसिडेंस इज इक्वल टू द एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन. ओके, सो एंगल ऑफ इंसिडेंस इज न्यूमेरिकली इक्वल टू द एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन, दिस इज द लॉ नंबर वन. नंबर सेकेंड, इंसिडेंट रे, रिफ्लेक्टेड रे एंड नॉर्मल. ठीक है, तीनों पॉइंट हो गए. कौन से? इंसिडेंट रे, रिफ्लेक्टेड रे एंड नॉर्मल एट ए पॉइंट ऑफ इंसिडेंस ऑल लाइज इन द सेम प्लेन. लेट्स सी, हमारे पास ये एक प्लेन है, ठीक है, स्मूथ प्लेन. इसके ऊपर कुल कितनी रेज है देखिए, इंसिडेंट रे, रिफ्लेक्टेड रे एंड नॉर्मल. ये तीनों के तीनों पॉइंट किसके ऊपर लाई कर रहे हैं? एट सेम पॉइंट. ये जो पॉइंट है ना नीचे वाला O, दिस पॉइंट F टू दिस पॉइंट, ये तीनों पॉइंट जो है इंसिडेंट रे, रिफ्लेक्टेड रे और नॉर्मल आर लाइज ऑन द सेम प्लेन, एक ही प्लेन के ऊपर तीनों लाइज कर रहे हैं. ठीक है, सो दिस इज द सेकंड लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन. क्लियर हुआ बेटे? इंसिडेंट रे, रिफ्लेक्टेड रे एंड ये नॉर्मल, ये तीनों कहां पर लाई कर रहे हैं? एट द सेम पॉइंट, एट द पॉइंट ऑफ इंसिडेंस, जहां पे इंसिडेंट हुआ था वहां पर ये तीनों पॉइंट लाइज करते हैं. सो वी कॉल इट इज सेकेंड लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन. सो आई होप सो दिस वन इज क्लियर टू यू नाउ दैट वेन एवर द क्वेश्चन इज आस्क्ड यू दैट इज व्हाट इज द रिफ्लेक्शन, यू हैव टू write down its definition as well as it is compulsory to you that you have to draw the diagram also and label its all part. Label bhi karna hai isko. You will write down its smooth surface or polished surface, incident ray, reflected ray, this part is normal, angle of incidence, angle of reflections. Okay, and then after jo bhi aapne note down kiya usko aapne niche bhi likhna hai. Niche likh ke iske definition likhenge, then after iske dono last likhenge. So this is called our reflection of light. So let's start our next topic, that is spherical mirrors. So let's start our next topic, and our next topic is spherical mirrors. Okay, so let's understand that what we have are different types of spherical mirrors. So but we have three type of spherical mirrors. Actually it is of two type. One is of concave mirror, second is of convex mirror, and third category of plane mirror. So we have three types of mirror. Okay, two of spherical and one is of plane. We will study basically the two mirrors, that is of convex and concave. Let's see first of all concave mirror. A mirror whose reflecting surface is inward, jo surface hoga uska inward hoga, inner surface this one. So inner surface is a reflecting and outer surface is a polished. Such type of mirror is known as concave mirror. Okay, so first of all let's see the definition of spherical mirror. What are the spherical mirrors? The mirror whose reflecting surface is spherical shape is called spherical mirrors. So we have actually two type of spherical mirrors. Mirror is of three types: convex mirror, concave mirror and a plane mirror. Okay, so first part is a convex mirror. What is the convex mirror? A convex mirror whose outer surface is reflecting and inner surface is polished. Now see the diagram part. We have here a convex mirror. Convex mirror whose outer surface is polished. Okay. Outer surface is reflecting and inner surface is polished. We call it as convex mirror. Okay,
So this gives a virtual image, and concave mirror gives us a real image. So let's see another part, concave mirror. Now in place of concave mirror, we have the spherical mirror whose reflecting surface is curved inward. तो जिनका रिफ्लेक्टिंग सरफेस कर्व इनवर्ड हो, रिफ्लेक्टिंग सरफेस अंदर की तरफ हो, उसको बोलेंगे कौन सा मिरर? कनकेव मिरर. ओके, सो वी हैव कन्वेक्स मिरर एंड कनकेव मिरर, एंड द लास्ट मिरर वी हैव हियर ए प्लेन मिरर. ए प्लेन मिरर हूज रिफ्लेक्टिंग सरफेस इज प्लेन. तो उसका सिंपली प्लेन फॉर्म में की शेप में होता है. सो वी विल स्टडी बेसिकली दिस टू, कन्वेक्स एंड कनकेव मिरर. ओके, सो दिस इज द डायग्राम पार्ट and the definition part. Next we will study about the application part of convex and concave mirror. तो इनकी दो दो थ्री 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 फोर फोर एप्लीकेशन हम स्टडी करेंगे. ओके बेटे, सो लेट्स स्टार्ट नाउ. सो लेट्स स्टार्ट, अवर नेक्स्ट टॉपिक इज एप्लीकेशन पार्ट ऑफ कन्वेक्स एंड कनकेव मिरर. ओके, सो दिस इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक बेटे. दिस टॉपिक इज जनरली कमिंग फॉर टू और थ्री मार्क्स, दैट इज व्हाट इज द एप्लीकेशन पार्ट ऑफ कन्वेक्स एंड कनकेव मिरर, वेयर वी यूज दीज मिरर्स. ओके, सो लेट्स स्टार्ट फर्स्ट ऑफ ऑल एप्लीकेशन और यूज ऑफ कनकेव मिरर. तो कनकेव मिरर को हम कहाँ पे यूज करते हैं? ठीक है, सो फर्स्ट एप्लीकेशन, इट इज यूज एज ए शेविंग मिरर. शेविंग मिरर टू सी द लार्ज इमेज ऑफ द फेस. तो शेविंग मिरर के लिए हम कौन सा मिरर यूज करते हैं? कनकेव मिरर. ओके, दिस इज द फर्स्ट एप्लीकेशन. सेकेंड वन इज, इट इज यूज बाय डेंटिस्ट. इट इज यूज बाय डेंटिस्ट टू सी द लार्ज इमेज ऑफ द टीथ. ठीक है, तो डेंटिस्ट को देखना होता है बेटे. ठीक है, सो दे यूज ऑल्सो कनकेव मिरर डेंटिस्ट. एंड थर्ड इज, इट इज यूज इन व्हीकल हेडलाइट्स. व्हीकल हेडलाइट्स टू गेट ए पावरफुल पैरेलल बीम ऑफ लाइट. टू गेट ए पावरफुल पैरेलल बीम ऑफ लाइट, तो वहां पर भी इसको यूज करते हैं. फोर्थ, इट इज यूज इन टॉर्च. इट इज ऑल्सो यूज इन टॉर्च. टॉर्च में बल्ब लगा होता है, उसके आगे कनकेव मिरर होता है बेटे, विच गिव देम ए फोकस एंड ए पैरेलल बीम स्प्रेड आउट. फोर्थ, इट इज यूज इन सर्च लाइट. इट इज ऑल्सो यूज इन सर्च लाइट. एंड द लास्ट पार्ट इज दैट इट इज यूज टू कंसेंट्रेट sunlight to produce heat in a solar furnace. तो solar furnace क्या होता है? भट्टी होता है बेटे. furnace किसको बोलते हैं? भट्टी. जहां पर हम solar energy को concentrate करके heat produce करते हैं. ठीक है, और उस heat से हम further heat को generate करके उसको electricity भी produce कर सकते हैं. ठीक है, तो क्या होता है कि sunlight को concentrate करते हैं, और उसको concentrate करके क्या produce करते हैं? heat. और उसी हीट से हम फर्दर एप्लीकेशन पार्ट को यूज ऑफ करते हैं. सो यू हैव गिवन हियर सिक्स एप्लीकेशन पार्ट ऑफ अ कनकेव मिरर. लेट्स सी नाउ एप्लीकेशन पार्ट ऑफ अ कन्वेक्स मिरर. सो फर्स्ट एप्लीकेशन पार्ट ऑफ कन्वेक्स मिरर इज दैट इट गेव अस इरेक्ट इमेज. इट गेव अस स्मॉल इमेज बट फुल लेंथ इमेज. ओके, स्मॉल साइज बट फुल लेंथ साइज ऑफ इमेज. So convex mirror is commonly used. It is commonly used to see in rear view. Rear view mirror. Rear view mirror क्या होता है? जो पीछे की तरफ हम देखते हैं, जो भी हमारी एक्टिवा स्कूटर मोटरसाइकिल के ऊपर मिरर्स होते हैं बेटे, वो मिरर कौन से होते हैं? कन्वेक्स मिरर. वो हमें रेयर व्यू मतलब पीछे का सारा हमें एरिया कवर अप करते हैं. तो हम पीछे का जितना भी एरिया देखते हैं वो रेयर व्यू में देखते हैं जो हमारे व्हीकल के ऊपर लगा हुआ है. ठीक है, तो व्हीकल के साइड पे जो मिरर लगा होता है वो कौन सा होगा? कन्वेक्स मिरर. ओके, सेकंड एप्लीकेशन है, इट इज आल्सो यूज्ड टू सी फुल लेंथ इमेज ऑफ टॉल ट्री और टॉल बिल्डिंग. ऑफ ट्री और टॉल बिल्डिंग. तो हमारे पास कोई बिल्डिंग है तो हमने उसकी फुल इमेज को देखना हो, वाइडर व्यू देखना हो, देन वी आल्सो यूज अ कन्वेक्स मिरर. दिस इज आल्सो यूज्ड टू सी फुल लेंथ इमेज ऑफ टॉल ट्री और टॉल बिल्डिंग्स. ठीक है, तो उसकी पूरे का पूरा जो इमेज होगी वो कन्वेक्स मिरर में कवर अप हो जाती है. एंड द लास्ट पार्ट इज थर्ड एप्लीकेशन, इट इज आल्सो यूज्ड टू सी व्हीकल एट जंक्शन पॉइंट ऑफ द रोड. जंक्शन पॉइंट क्या होता है? कोई क्रॉसिंग वाला पॉइंट हो ना, जहां पर चार सड़कें मीट करती हो,
वन टू कॉर्नर चौक जो होते हैं चौक, ठीक है, उस चौक के ऊपर लगा होता है ताकि हमें पता चले कि दूसरी साइड की जो लेन है वहां से कोई व्हीकल आ रहा है कि नहीं, ठीक है। तो आपको ने कहीं कई बार इसको देखा होगा, तो ये भी मिरर, कन्वेक्स मिरर को भी हम यूज करते हैं, ठीक है, टू सी द व्हीकल इज कमिंग और नॉट ऑन द अनदर साइड ऑफ द लेन। तो इसको हम जंक्शन, जो चौक होता है चौक के ऊपर इसको अक्सर लगा होता है ताकि हमें पता चले कि कोई दूसरी साइड से तो नहीं कोई गाड़ी आ रही, तो वहां पर भी हम किसको यूज करते हैं, कन्वेक्स मिरर को। तो बेटे दीज आर द एप्लीकेशन पार्ट ऑफ कन्वेक्स मिरर। तो आज हम इतना ही पढ़ेंगे, नेक्स्ट वीडियो लेक्चर्स में हम और इसके आगे नेक्स्ट पार्ट करेंगे। टिल देन थैंक यू।